हेलो। गुड मॉर्निंग। मॉर्निंग। आज आए हैं हम टेंसा का नेचर कैंप, जो उड़ीसा का इको टूरिज्म में नाम है, किया गया है। आएंगे तो मज़ा लगेगा। चलो देखते हैं मस्त। सो नेचर कैंप, उड़ीसा टूरिज्म। उड़ीसा टूरिज्म। ये नेचर कैंप का सिंबल है। इधर जाएंगे, ये आ गया है। वेलकम कर रहा है नेचर, टेंसा नेचर कैंप। ये टाइमिंग है, समय। ये आप लोग का रेट चार्ट है। दिवा 9टा भर्ती करूँ आपको दे भाई, दो टिकट काटो, टिकट काटो। तो 10 टका नहीं पर पर्सन। पर पर्सन 10 टका ना। गाड़ी 5 टका। गाड़ी 5 टका। गाड़ी 5 न 30 टका थी, 20 टका। 2 चकिया जानो 20 टका। और ये पर्सन वाला टिकट है बस। अभी ये हम लोग का बिलुआ है। हाँ बस सही, चलो अभी हम लोग जाएंगे अंदर। पैदल आना रे भाई। मेरा दोस्त को दिए हैं आज ब्लॉगिंग का, उसको एक्सपीरियंस बना रहे। ये गेट खुल चुका है हम लोग का। अभी नेचर का मज़ा उठाएंगे। यहाँ कुछ टूरिस्ट भी घूमने आए हैं बाहर से। क्या टेकर है भाई, वो देख रहे हैं, नेचर को महसूस कर रहे हैं। भाई को कैसा लग रहा है? पहली बार आया है। सूर्या जी, मज़ा नहीं लग रहा है, साइलेंस हो गया है उसको। सूर्या जी आप बोलिए, आपको कैसा लग रहा है? इधर देख के बोलिए। नहीं लग रहा है, दारू होने से अच्छा लगता है। दारू इधर कौन पीता है? इधर दारू नहीं पीते हैं बाबू। इधर कौन पिएगा? हाँ, देसी आदमी है तो देसी चीज़ मिलेगा आपको। ताड़ी मिलेगा, महुआ मिलेगा, यहाँ ताड़ी मिलेगा भी। और सुबह उठते ही हाड़िया राइस बियर मस्त है पूरा। रास्ता पूरा नेचर का हिसाब से बना हुआ है रास्ता। आपको ये राउरकेला से कितना पड़ जाएगा? 100 किलोमीटर नहीं? ये 100 किलोमीटर पड़ जाएगा आपको राउरकेला से। पूरा हिल स्टेशन है। हिल स्टेशन है हम लोग का। ये नया कुछ बना हुआ है नहीं? ये अभी कुछ बन रहा है। ये कैंटीन कैंटीन का सुविधा भी है नहीं? खाने पीने का कैंटीन सुविधा है। तो आ गया। ये हम लोग का ऑर्चिड एस्टेरी टेंसा फूल का है। सब बोलो। हरिडा पे गाड़ी रोको, थोड़ा अंदर घुसते हैं। अब आगे नहीं जाएंगे? हाँ जाएंगे, फिर घूमने जाएंगे, आगे भी घूमेंगे, पूरा जगह तो को भाई एक्सप्लोर बंद है करेंगे। क्या? नहीं, खुला है। ये देखो हम लोग जा रहे हैं अभी। हो बहुत बढ़िया है रे, पूरा बनाया हुआ है। आइए मजा लीजिए नहीं? हाँ। क्या ये नेचर कैंप का ऑफिस है, ठीक है। और है? घर ये है आपका स्टे रूम। भाड़ा ले सकते हैं। हाँ, पर डे कैसे है चार्ज? पूछना और पड़ेगा दीदी को पूछना पड़ेगा। ना। है ये हम लोग का क्या? हिप्पोपोटामस जमीन में गाड़ गया है क्या? जमीन में सोया है। ऊपर गिरा ना? वे टू डाइनिंग हॉल। और इधर से हम लोग ऊपर जाते हैं, व्यू पॉइंट जाएंगे देखने के लिए। चलो गए, आगे आगे चलो। धीरे धीरे बना रहे हैं सरकार हमारा, मोहन सरकार। और ऊपर हाँ, और ऊपर जाएंगे। बस उतना ही है, इससे ऊपर नहीं जा पाएंगे। इससे ऊपर जाएंगे तो भगवान के पास जाना पड़ेगा। हाँ, ये शॉट भाई बहुत बढ़िया।
ये हम लोग का सब कॉटेज है। अब 1 2 3 4 5 और इधर एक 6 कॉटेज है। अभी इसका रेंट के बारे में पूछेंगे। जो हिल व्यू टॉप व्यू में आ गए हैं, इसमें से आपको दिखेगा अच्छा नज़ारा। अंदर केयर टेकर है, काम कर रहा है। हाँ, इधर हम लोग का सोलर सिस्टम लगा हुआ है। उधर आपको माइंस का बेंचेस दिखेगा, पेड़ पौधे और क्या बोलेंगे, दोस्त लोग भी है। दोनों साइलेंस है, थोड़ा मज़ा लग रहा व्यू का। स्टे करेंगे तो अच्छा लगेगा। कपल भी अलाउ है, ऐसे नहीं है कि नहीं अलाउ है। सोलर का है, सुविधा है पंप। हवा पूरा चल रहा है गुनगुना। ओ क्या मज़ा है रे। इसको तो ठंडा लग रहा है, जो अभी तक कैप नहीं खोल पा रहा है। बहुत ठंडा है, बहुत ठंडा है। बहुत ठंडा है। सीजन के हिसाब से उड़ीसा का उसी हिसाब से रूम दिया है। रूम का नाम लिखा है, इसका नाम है शरत। वहाँ चिल्ड्रंस के लिए भी है, आप अपने साथी टहल सकते हैं, बढ़िया सकते हैं, घूम सकते हैं। और तो टहलने लग गया दोस्त। हम लोग तो रहने के लिए नहीं लिए हैं, ऐसे ही अंदर एक टूर पार्क और क्या क्या है इसी का डिस्कवरी करने के लिए निकले हैं। ये भी झूल रहा है, मैं भी थोड़ा झूल लेता हूँ। हॉल टाइप का बनाया है टूरिस्ट के लिए, अट्रैक्शन मस्ती के लिए, लेकिन अभी चालू नहीं है। टूर लोग आएगा तो चालू करेगा। अब नेचर यही पर हो के नहीं जान। हेलो, ये ऑफिस से हम पूछेंगे कि क्या है रेट है, क्या है इसका फैसिलिटी, देखते हैं। हाँ हाँ कोई भी विषय ये सब ऑनलाइन बुकिंग होची इकोटोर ओडिशा.com साइट रे प्राइस सर आसी जाउची 4672 इंक्लूडिंग टैक्स एवरीथिंग। जो फूड आथरे दुई जन को पई एकोमोडेशन रहती, चेक इन 12टा बेले, चेक आउट नेक्स्ट डे 10टा बेले को। ठीक अछि। एथरे इंक्लूडिंग फूड रहती, लंच डिनर और ब्रेकफास्ट कॉम्प्लीमेंटरी रहती 22 घंटा पई। जदि चाइल्ड रहउछंती एबो 4 इयर्स एटा 1000 एक्स्ट्रा होती एकोमोडेशन विथ पेरेंट्स। ठीक आसे तो हमें रखु जदि जदि एक्टिविटी ट्राइबल डांस होची, जो लोकल कम्युनिटी को नेकी ट्राइबल डांस करोचे, ता बाबत सेटा हमें पर कॉटेज 200 टू 50 करी केमती कलेक्शन करी सेटा एक्स्ट्रा रहउची। सेटा हमें विंटर पाइन दोचे, कैंप फायर दोचे। कैंप फायर पाइन जदि आपन चाहते कि ग्रिल किछि करबा पाइन से ग्रिल हां चिकन हो कि वेज पनीर जाओ एक्स्ट्रा कॉस्ट सेटा नहीं अरेंज करे दोचे। ठीक है, ऑनलाइन ही बुकिंग सुविधा। हां केतु बुकिंग टा ऑनलाइन करबो पड़िबो इकोटोर ओडिशा.com। तो एठू जो हमर जो माने बुली जीवे कि कुआडे कोन बुला बुली सुविधा अछि। आसुचंदी आसले 12टा बेले चेक इन होला, तापर लंच देलु हमें। लंच रे आपन को कंप्लीटली गोटे मील रहइबो, जोटा कि हमें दोचे नॉन वेज रे चिकन आइटम अंडा रहिबो, तापर वेज पाई पनीर रहिबो, और मिक्स वेज कॉमन रहिबो। मिक्स वेज भजा, डाली, राइस, रोटी, सलाद, पापड़ कंप्लीटली रहिबो। हाँ मोस्ट ऑफ तो झारसुगुड़ा हला कि देवगढ़, बरगढ़, वेस्ट बेंगल, राउरकेला। ठीक कोयला पाखे 15-20 किलोमीटर दूर वाटरफॉल अच्छी।
ଆମେ ସେ ତେହେରି କରି ତେହେରି ନେଇକି ଖୋଇ ସେ ୱାଟରଫଲକୁ ମାନେ ଗେଷ୍ଟଙ୍କର ଗାଡ଼ି ରହିବ ପ୍ଲସ୍ ଆମର ଗୋଟେ ପିଲା ନେଇଯିବ ତାଙ୍କୁ ସେଇଟା ଭିଜିଟ୍ କରୁ ସେଇଟା ଏକ୍ସଟ୍ରା କଷ୍ଟ ନା ନାଇଁ ତାପରେ ମାଇନ୍ସ ଭିଜିଟ୍ କରେଇ ଦେଉଛୁ ମାଇନ୍ସଠୁ ପରମିସନ୍ ନେଇକି ଯେଉଁମାନେ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ସେଥିରେ ମାନେ ଜଙ୍ଗଲରେ ଏମିତି ଅଛି ବି ୱାଟର ସୋର୍ସ ଯେଉଁଠିକି ଗାଧୋଇବା ପାଇଁ ଲୋକ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ସେଠିକି ବି ଆମର ଅଛି ଆମର ଜଙ୍ଗଲ ଭିତରେ ନଦୀ ଅଛି ଏଠୁ 10 କିଲୋମିଟର ଭିତରେ ସେଠିକି ବି ପିଲା ନେଇଯାଉଛନ୍ତି ସେଠି ଯାଇକି ସେମାନେ ସେଠି ବି ଗାଧୋଇ ପାରିବେ। ଆଚ୍ଛା ଆମ ରୁମ୍ ଗୁଡ଼ା କେମିତି କ'ଣ ଅଛି ଟିକେ ଦେଖେଇ ଦେଇଥାନ୍ତେ। ରୁମ୍ ଗୋଟେ ଦେଖେ ଆଜ୍ଞା नाला ग्रीष्म हाँ जूता जूता खोल दे खोलिए ना हाँ ठीक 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 हम बाहर को ବଢ଼ିଆ ରହିବ ଆପଣଙ୍କର ଦେଖନ୍ତୁ ପୁରା ବଢ଼ିଆ ଲାଗିବ କି ହଁ ଆପଣ ନେଚର ଜାଗାରେ ଗୋଟେ ରହିଛନ୍ତି ବଢ଼ିଆ। ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କର ବାଥରୁମ୍ ଅଛି ବାଥରୁମ୍ ସୁବିଧା ଏଇଠି ଅଛି ଭଲ ବାଥରୁମ୍ ଦେଇଛନ୍ତି। नहीं दे रहा है ଏଇଟା ବାଲକୋନିଟା ଆପଣ ସନ୍ଧ୍ୟାବେଳେ ଆପଣ ଆପଣଙ୍କ ସାଥୀ ସହିତ ଚା ନାସ୍ତା କରିବେ। ରୁମ୍ର ଭିଉଟା ଟିକେ ଭଲକିନା ନେଇଯା बहुत बढ़िया रूम अच्छी गोटे एक्स्ट्रा आपको गोदरेज भी सुविधा दूची मेट्र ही बना है पूरा मेट्रो नहीं ये सब मेट्रो ही बना है आइए ये रूम है आप देख लीजिए अच्छा से चल रहे हैं दोस्तों आप आइए हमारा तो आज खाली विजिट था फिर कभी रुकेंगे भी एक दिन। हाँ एंजॉय कीजिए एंजॉय के लिए साथी भी ला सकते हैं।